येवला शहरातील पॉवर हाऊस महावितरण कार्यालयासमोरील परिसरातील नागरिकांच्या घरांमध्ये गटारीचे पाणी घुसल्याने संतप्त नागरिकांनी नगरपालिका प्रशासन तसेच नगरसेवकाविरोधात घोषणाबाजी देत संताप व्यक्त केला आहे वेळोवेळी वेड़ सांगून देखील गटारीचे पाणी घरात घुसत असल्याने त्वरित प्रशासनाने या गटारीच्या पाण्याचा बंदोबस्त करावा अशी मांग संतप्त स्थानिक नागरिकांली है और मेंबर लोग है ना एम सी ऑफिस के सामने क्या तकलीफ है को तकलीफ इतनी भैया पूरा गटर का पानी घर में घुस रहा है कितने दिन से तकलीफ चालू है ये बहुत दिन से चालू है नगर पालिका के, के लोग आते के नहीं वो भी नहीं आते है ना मेंबर लोग भी नहीं आते सिर्फ बोलते बनाएंगे बनाएंगे कोई बता रहा नहीं इसके वजह से मैं बीमार हो गयी आज सुबह क्या हुआ तुम्हारे घर सुबह पूरा पानी गटर में हमारे तीन जन के घर में घुसा पूरा पानी मैंने बीमार होके पूरा हाथ से पानी फेंकी हो पानी, पानी पूरा पानी मेरे घर में डलाने तो हर बोलो ना भैया कोई नहीं सुनता मैं माजिद क्यों पाँच दिन से एडमिट है उतनी बीमारी में मैंने गुका पानी हाथ से फेंकी ना तो फाइल बताती फाइल देख लो के पास से पावर हाउस के पास से बात कर रही हूँ मैं यहाँ से जो गटर का पानी है सबके घर में आज पूरा गटर का पानी गहला है और ये जो है नल का पानी जो आज छोड़े लिया था ना तो पूरा तीन जन के घर के अंदर पानी गहला है इसकी जिम्मेदार कौन है नगर पालिका है क्या मेंबर लोग है मेम्बर लोग जिम्मेदारी अरे एक मेंबर यहाँ पे झाकने के लिए आता नहीं है गली के अंदर बस आते हैं वोटिंग के पुराते आते है वोट लेते हैं वोट लेते हैं और चले जाते हैं और दूसरा कुछ काम हुआ नहीं गली का गली का पूरा वीडियो बना के हम आज वायरल करने वाले नगर पालिका के अंदर और जो अगर हमारे अच्छा बीमार पड़े हमारे बुजुर्ग लोग बीमार पड़ेंगे इसकी जिम्मेदारी नगरपालिका रहेंगी और जो ये गटर का पानी जो आज तुमेला इसके अंदर हुए गटर का आज के आज काम होने होना बस हमारी ये ना नगरपालिका से विनती आज साई ज्योति मुळव्यात हॉस्पिटल मुळव्यात भगंदर फिशरवर आयुर्वेदिक औषधोपचार क्षारसूत्र इंजेक्शन व वेसल सलर जर्मनी लेजर मशीन द्वारे उपचार डे केयर सेंटर एडमिट राहण्याची गरज नाही मेडिक क्लेमची व्यवस्था श्री रुग्णांसाठी श्री रोग तज्ञ ठिकाण धारंगवा रोड कोपरगाव संपर्क डॉक्टर तुषार गलांडे डॉक्टर काजल गलांडे